ये कैसेट से इंस्टॉलेशन करते वक्त ड्रेन पाइप जब मैं इंस्टॉल कर रहा था ना, तो यहाँ पे एक चीज़ पे नज़र पड़ी। इसके नीचे जो है ब्लैक कलर का एक ढक्कन लगा हुआ है, जिसको अपन नॉर्मली ओपन क्लोज कर सकते हैं। अब ये ओपन करने के बाद में ढक्कन बाहर निकल जा रहा, अंदर जो है डायरेक्ट इसकी कॉइल दिख रही। तो अब आमतौर पर जो है कैसेट एसियो में फ्रेश एयर के लिए रहता, समझो ऐसे का एक ऑप्शन, बहुत सारे मशीनों में भी रहता। अब ये ब्लू स्टार का मशीन है, इसमें मैं मैनुअल वगैरह पढ़ा, लेकिन इसमें कुछ भी खास मेंशन नहीं करे, समझो कंपनी वाले ये फ्रेश एयर के लिए है बोल के। अब फ्रेश एयर मतलब कैसा देते हैं, अब मशीन में जो है रिसाइकलिंग रहता। रिसाइकलिंग कैसा, यहीं की जो हवा रहती है अपने रूम में की, वही खींच के उसको जो है ठंडी करके फेंक देता। तो इसमें जो है एक फ्रेश एयर ताज़ा हवा आना बोल के एक अलग से एक मशीन कनेक्ट करते, वो उसका डक्ट लेके आके इसमें मिला देते, समझो कैसेट एसियो में। बहुत सारे मशीनों में ऐसा ऑप्शन रहता। अगर आप लोगों को मालूम है ये ब्लैक कलर का जो ढक्कन दिया कंपनी वाला किस लिए दिया, तो कमेंट करके बताओ मेरे को।